आज बीवी दिवस है दोस्तों। आज हम एक अजीब प्राणी के बारे में पढ़ेंगे। इस जीव का नाम है बीवी। यह अक्सर रसोई और टीवी के सामने पाई जाती है। इनका पौष्टिक आहार है पति का भेजा। ये पानी कम खून ज्यादा पीती है। इन्हें अक्सर नाराज होने का नाटक करते हुए देखा जाता है। इस प्राणी का सबसे खतरनाक हथियार है रोना और इमोशनली ब्लैकमेल करना। उसके संपर्क में रहने से टेंशन नाम की बीमारी हो सकती है, जिसका कोई इलाज नहीं। बस इनसे सावधान रहना। भारत सरकार द्वारा जनहित में जारी। हैप्पी वाइफ डे।